ओह ये देखो, ये हमारी जीप, ये मिसाइल है। ये मिसाइल अब किस पे हमला करने वाली है, ये देखिए। डिशूम, ये जा रही है अब ये जा रही है, जा रही है, जा रही है। ओह ये बीच में पत्थर आ गया, डिश। अब ये स्टार फिश आ गई बीच में, डुम। और अब ये आ गया डोरेमोन, डोरेमोन डिशूम। ओ इसके पीछे क्या है, ये देखो, इसके पीछे क्या है। ओह ये तो दूध पीता बच्चा है। वाओ, वाओ, ये देखिए, ये देखो, ये दूध पीता बच्चा है। इसको इधर ही रखते हैं। अब अपनी मिसाइल कहाँ जा रही है वापस, ये किसको ढूंढने जा रही है, ये। अब ये किसको मारने वाली है। ओह ये इसका निशाना तो हमारी तरफ है, हमें भागना पड़ेगा। भागो जल्दी, भागो जल्दी, भागो। भागना पड़ेगा हमें। और ये मिसाइल, हमने बच गए मिसाइल से, और ये मिसाइल इधर चली गई। अब हम चलेंगे हेलीकॉप्टर में। वाह हेलीकॉप्टर, वाह एरोप्लेन, ये देखो एरोप्लेन। हाँ एरोप्लेन अब स्टार्ट हो गया है, उड़ने वाला है एरोप्लेन। ये उड़ने वाला है, और ये उड़ने वाला है, एरोप्लेन उड़ने वाला है, लेकिन उड़ नहीं पा रहा है एरोप्लेन। ये डोरेमोन से टकरा गया, और ये बच्चे से टकरा गया, और ये स्टार फिश से भी टकरा गया। एरोप्लेन अब कहाँ पर टकराएगा, ये पत्थर पर टकरा गया। ओह अब एरोप्लेन कैसे उड़ पाएगा, अब देखते हैं। एरोप्लेन उड़ने वाला है, ये एरोप्लेन उड़ गया। और ये क्या, अब ये तो टकराने वाला है, ये गाड़ी से टकराने वाला है। ओह नो, ये सब टकरा गए। ओह नो,